माय चैनल वॉव किचन। आज हम बनाने जा रहे हैं स्पाइसी चीज़ गार्लिक ब्रेड। ये बहुत ही इजी रेसिपी है और इसे बिना ओवन के आप अपने कढ़ाई या पैन पे भी इसे रेडी कर सकते हैं। तो चलिए, चीज़ गार्लिक ब्रेड बनाने के लिए हमें जिन जिन इंग्रेडिएंट्स की ज़रूरत है वो है ब्रेड, ये मैंने फ्रोज़न कॉर्न लिया हुआ है, अमूल बटर, 2 चीज़ क्यूब को मैंने ग्रेट कर लिया है। आप चाहें तो इसके लिए मोज़रेला चीज़ भी यूज़ कर सकते हैं। ये मैंने चिली फ्लेक और ऑरिगेनो का एक मिक्सचर रेडी किया है, कोरिएंडर लीफ जो बारीक कटी हुई है। ये मैंने गार्लिक और चिली का एक थिक पेस्ट रेडी किया है, या फाइनली आप इसे चॉप्ड भी कर सकते हैं। तो चलिए स्टार्ट करें। स्प्रेड्स ऑफ बटर, स्प्रेड गार्लिक एंड चिली पेस्ट, कॉर्न, some oregano and chili flakes, इससे मैंने ऑरिगेनो और चिली फ्लेक्स का थोड़ा सा मिक्सचर डाल दिया है, इससे इसका टेस्ट बहुत ही अच्छे से आता है। आप चाहें तो इसे डाल सकते हैं या नहीं भी। नाउ हीट द पैन। अब आप इसे पैन में लिड से ढक के रख दें।